अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज का व्लॉग भी थोड़ा सा बाहर घूमने फिरने का ही है, क्योंकि हम लोग हमेशा बस अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं। तो आज का हमारा प्लान था ड्रीम वर्ल्ड जाने का, और हम सब ने प्लान बनाया क्यों ना, गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं तो ड्रीम वर्ल्ड चलते हैं। यहाँ हम लोग निकल चुके थे और बस पहुँच भी चुके थे फाइनली। बस यहाँ पिक्चर वगैरह बनाई और यहाँ हम वीडियोस वगैरह बना रहे थे, क्योंकि अभी वेटिंग थी और 3 बजे के बाद मतलब पूल खुलना था और खाने वाने का ब्रेक था। बस जैसे ही पूल खुला हम लोग फ़ौरन गए, बच्चे वगैरह गीले हो गए थे। बस एंजॉय वगैरह किया, फुल चिल ऑन मूड में थे। यहाँ वीडियोस वगैरह बनाई एक दूसरे के साथ, फुल मज़े किए। और पानी इतना ठंडा, इतने मज़े का था ना, मज़ा आ गया। यहाँ सबसे अच्छी बात, अलग से एक लेडीज़ मतलब पूल बनाया हुआ था, जो हिजाबिन क्वींस हैं, जो हिजाब करती हैं उनके लिए, वो अलग जाके अपना नहा सकती हैं। हम लोग नहाने के लिए तो वहाँ चले गए, वहाँ वेव वाटर भी था। फिर हम लोगों को स्लाइड्स नज़र आई, वो बहुत बड़ी बड़ी थी, बहुत मज़ेदार थी। बस हम लोगों ने वहाँ से स्लाइड्स उठाई अपनी, और यहाँ मैं और मेरा भाई स्लाइड ले रहा था। इतने मज़े की थी, पीछे मेरा भाई भी आ रहा था, उनसे डर भी लग रहा था, और एंजॉय वगैरह कर रहे थे फुल पानी से। और इस तरह बड़ी बड़ी स्लाइड्स थी। यहाँ मेरे भाई ने कहा मेरी भी वीडियो वगैरह बना दो, ये उनकी वीडियोस पिक्चर्स वगैरह बना रहे थे। फुल इतनी लंबी थी, मज़ा आ गया हमें तो स्लाइड्स लेकर। बस इसी तरह नहाते रहे, जब आखिर थक गए तो फिर हम थोड़ा सा नहाने से निकले। यहाँ हॉर्स राइडिंग की, ये मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था हॉर्स राइडिंग में कभी पहले नहीं की थी। बस फिर हॉर्स राइडिंग वगैरह करते करते जब उस तरफ गए तो वहाँ पे एक एडवेंचर अलग से था, बच्चों के लिए झूलर, स्नोकर्स और टेबल टेनिस, मतलब इस तरह के सब गेम थे। अलग से एक प्लेलैंड बना हुआ था, समझ लो एक गेम जोन बना हुआ था पूरा। गुड्डी गेम भी थी, समझ लो वो जो होते। और यहाँ हमने 8 बॉल पूल भी खेला, और खेलना तो नहीं आता यहाँ से, पर वैसे चैम्पियन हैं हम फ़ोन में। यहाँ बॉल फेंकने वाला जो होता है वो भी खेला, वीडियोस वगैरह बनाई। यहाँ मैं और मेरी बहन ने कैरम खेला। कैरम में तो फिर एक्सपर्ट है, रियल में भी ऐसे मज़े के खेला ना, मज़ा आ गया हम लोगों को। बस सारा दिन पानी में खेल खेल कर थक गए थे। यहाँ कुछ फिर ख़ास एक्टिविटीज़ की नहीं, क्योंकि पानी के साथ ही सारी एक्टिविटी हो गई थी हम लोगों की। यहाँ फिर समझ लें वीडियो गेम जो होता है वो भी था, वीडियो गेम में खेला। फाइनली बस हम वहाँ से निकले। समझ लो एक रास्ते से दूसरे रास्ते पे जाने के लिए 15 मिनट लगते हैं। यहाँ हम लोग चल चल के अपना NIC लेकर आए, जमा करवाया हुआ था कबर्ड के लिए ना। यहाँ मेरी बहन चलती आ रही, गाड़ी के पास जब जाकर पहुँचे तो पता लगा वो जो कबर्ड लिया हुआ था उसकी चाबी तो दी नहीं उनको। अब 15 मिनट चलने के बाद हम लोगों ने वापस गए। मेरी सिस्टर यहाँ मुझे खड़ी होकर कहती तुम जाओ। बस फिर वापस गई, चाबी वगैरह दी, शाम हो चुकी थी बिल्कुल। यहाँ से हम लोग निकल चुके थे वापस कार में कुछ खाने पीने के लिए। बस यहाँ से निकले, पहुँचे अपनी लोकेशन पर, वहाँ की थोड़ी पिक्चर्स वीडियोस वगैरह बनाई। स्ट्रीट फूड पे गए थे। यहाँ मैं और मेरी बहन पैसे निकलवाने गए। खाना वगैरह तब तक मेरी सिस्टर वालों ने ऑर्डर कर दिया था। बस अल्फ्रेडो पास्ता मंगाया, मोमोज़ मंगवाए और रोल मंगवाए। फिर एंड में मीठे के लिए कुनाफा, और बस फिर थोड़ी सी क्रेविंग के लिए हम लोगों ने गोलगंडा लिया, गर्मियाँ थीं, स्लैश लिया। बस पूरा दिन ऐसा मज़े में गया। अगर आपको मेरा व्लॉग लगा हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।